हर जब आया करता रोज खेल के जाया कर तकरार सुधा मारे कोई खड़े दिनों में मेरे यार सुधा मारे कोई खड़े दिनों में आया सब बच्चों का हाल सुनाते मिसरानी की बात बता दे सब बच्चों का हाल सुना दे मिसरानी की बात बता लास्ट दे कार्यक्रम में क्यों गया सुधा दो तीन और है मेरे यार सुधा कैसा लगा आपको? मुंह में आग निकालेगा वो भी बहुत बहुत धन्यवाद। ये प्यारा भजन वास्तव में ठहरा